आज मैं आपके साथ एक इम्यूनिटी बूस्टर सूप की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि पीने में भी बहुत टेस्टी होता है और हमें सर्दी से भी बचाता है। नमस्कार, आशा मेहता की रसोई में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो देखिए, ठंड ने अच्छी दस्तक दे दी है। अब विंटर स्टार्ट हो चुकी हैं, तो इस समय पे हमारा मन करता है कि हम कुछ गर्मा गर्म पिएं। आप चाय कॉफ़ी ये तो लेते ही हैं। आज मैं आपके साथ एक इम्यूनिटी बूस्टर सूप की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि पीने में भी बहुत टेस्टी होता है और हमें सर्दी से भी बचाता है। तो आइए चलिए। तो सूप बनाने के लिए हम गैस को ऑन करेंगे और उस पर हम एक कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में मैं 1 चम्मच के करीब घी मक्खन डालूंगी। आप घी भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास बटर अवेलेबल नहीं है तो इसको मैं पिघला लूँगी। और अब मैं इसमें बारीक चॉप गार्लिक डालूँगी। ये मैंने 2 से 3 क्लोव्स लिए हैं गार्लिक के। आप अगर ज़्यादा बना रहे हैं तो इसमें ज़्यादा डाल सकते हैं, आपकी क्वांटिटी के हिसाब से आपने जितना बनाना है। और इसको हम अच्छा ब्राउन कर लेंगे। इसको मैंने 1 मिनट तक भून लिया है। अब मैं इसमें प्याज डालूँगी। ये भी एक प्याज है मीडियम साइज़ का, इसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। हमने इनका कच्चापन ख़त्म करना है। और ये देखिए, प्याज थोड़े से ट्रांसपेरेंट से हो चुके हैं और मैं अब इसमें गाजर डाल दूँगी। ये देखिए, मैंने बिल्कुल बारीक चॉप किया है इसको, और साथ में ये कैबेज डाल दूँगी। और हम इसको 2 मिनट तक भूनेंगे। आजकल सर्दियों के सीज़न में मार्केट में काफ़ी सब्जियां आई हुई हैं, जैसे गाजर है, मटर है, मशरूम है। आप किसी भी चीज़ का सूप बना सकते हैं। आपके पास जो भी अवेलेबल हैं सब्जियां, आप उसमें डाल सकते हैं, क्योंकि हरी सब्जियां बच्चे वैसे तो खा के खुश नहीं होते, तो इसी बहाने बच्चे सब्जियां भी खाएंगे और सर्दियों में उनको ये सूप गर्मी भी देगा। तो आप भी मेरे तरीके से एक बार ज़रूर बनाइए। और अब हम इसमें नमक भी डाल देंगे। अब टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिए। मैं ½ टीस्पून डाल रही हूँ, बाद में हम टेस्ट कर लेंगे, अगर हमें कम लगा तो और डाल देंगे। नमक डालने से हमारी सब्जियां थोड़ी सी जल्दी उनका कुकिंग प्रोसेस बढ़ जाता है, तो इसलिए मैं पहले डाल रही हूँ। सब्जियों को भूनते हुए लगभग 2 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। आप जितने भी अपने मेंबर्स के लिए बना रही हैं, आप उसी हिसाब से पानी डालिए, उसी हिसाब से सब्जियों की क्वांटिटी बढ़ा दीजिए। तो मैं ये 3 से 4 मेंबर्स के लिए बना रही हूँ, तो मैं इसमें 500 ml पानी डाल रही हूँ। और अब हम इसको 5 मिनट तक पकाएंगे। देखिए, सूप को पकाते हुए हमें 3 से 4 मिनट हो चुके हैं और इसमें अच्छे बॉयल आ चुके हैं और सब्जियां भी हमारी लगभग पक चुकी हैं। क्योंकि शिमला मिर्च को पकने में बहुत कम टाइम लगता है, इसलिए अब मैं इसमें ये कैप्सिकम डाल रही हूँ। और ये थोड़ी सी मैंने येलो बेल पेपर लिया है और थोड़ी सी रेड बेल पेपर लिया है, ये डाल रही हूँ मैं। और अब हम इसको 1 मिनट तक फिर पकाएंगे और उसके बाद हम इसमें मशरूम डालेंगे, जब तक कि हमारी शिमला मिर्च थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगी। देखिए, अब हम मशरूम को भी बारीक बारीक काट लेंगे। हर सब्जी में विटामिन A, B, C कुछ ना कुछ ज़रूर होता है, तो आप अपने बच्चों को किसी न किसी रूप में ज़रूर खिलाइए। ये मशरूम जो है प्रोटीन से भरपूर होता है, जैसे बेल पेपर हैं, ये भी इनमें विटामिन A, B, C काफ़ी मात्रा में होता है, जो हमारी आइज़ के लिए, स्किन के लिए, बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। तो कैप्सिकम डालने के बाद हमने इसको 1 मिनट तक पका लिया और अब हम इसमें मशरूम डालेंगे और 1 मिनट तक इसको फिर पकाएंगे। तो मैंने एक कटोरी में 2 से 3 चम्मच तक पानी लिया है और इसमें मैं 1 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालूँगी, ताकि
हमारा सूप थोड़ा सा थिक हो जाए और इसको मैं अच्छी तरह से घोल लूँगी ताकि इसमें कोई लम्प्स ना रहे। आपने जिस टाइम इसको डालना है उसमें उसी टाइम घोलिए, नहीं तो ये नीचे जाके जम जाता है। ये देखिए। और अब हम इसमें सूप में थोड़ा थोड़ा इसको डालेंगे। आप हिलाते रहिए ताकि लम्प्स ना बने इसमें। और अब हम इसमें ½ टीस्पून के करीब काली मिर्च डालेंगे। और ये सूप हमारा बनकर तैयार है। और अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसको गर्मा गर्म परोसेंगे। तो सूप हमारा बनकर तैयार है और आइए मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितना कलरफुल है और हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी बेनिफिशियल भी है। तो आप इसको ज़रूर बनाइए और आप ये खाएंगे तो खाना खाने से पहले खाएंगे तो आपका पेट जैसे भरा भरा रहेगा। और आप एक चपाती, अगर आप डाइट कॉन्शियस है तो आप एक चपाती भी कम खाएंगे। तो मैं इसमें गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा पनीर डालूँगी। देखिए मैंने छोटे छोटे क्यूब्स में काटा हुआ है। और थोड़ा सा इसमें मैं हरा धनिया डालूंगी। तो हमारा ये सूप बनकर तैयार है। ये काफ़ी हेल्दी भी है और पीने में भी बहुत टेस्टी है। आपके बच्चों को बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि हम जब भी रेस्टोरेंट में जाते हैं तो पहले ही हम सूप का ऑर्डर करते हैं। तो आप इसे घर पे बना के, वो काफ़ी कॉस्टली भी पड़ता है, ये घर पे काफ़ी रीज़नेबल रेट में पड़ेगा और टेस्टी भी है। पता ही है आपको, काफ़ी हेल्दी होती हैं। तो आप इसे ज़रूर बनाइए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और जुड़े रहिए आशा मेहता की रसोई के साथ। टेक केयर। थैंक यू।